हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा 25 लाख रुपए का पेड़। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर भारतीय रेलवे ये खास पेड़ नई दिल्ली स्टेशन के प्लेटफार्म नंबर 1 पर तिलक ब्रिज की ओर अंतिम छोर पर इस पेड़ को लगाया गया है। इस पेड़ की देखभाल में लगे मौजूद कर्मी ने बताया कि इसकी कीमत लगभग 23 से 25 लाख के बीच है। यह पेड़ थाईलैंड से मंगवाया गया है। जब आप अगली बार नई दिल्ली स्टेशन जाएं तो प्लेटफार्म नंबर 1 पर अंतिम छोर पर जाकर इस पेड़ को देख सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर देना।